अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है भाईजान? शुक्र है अल्लाह ताला। ये आप माल रोही में लेके जा रहे हैं? जी आ रहा हूँ। रोही से आ रहे हैं आप? आ रहा हूँ। अच्छा, रोही का ये ज़िंदगी का गुजर बसर कैसा है? यहाँ का जो माहौल है और ज़िंदगी आसान है या मुश्किल है? आसान है। आसान है। अच्छा, साढ़े लिए तो आसान है, आप लिए क्या मुश्किल है? जा नहीं, हमने फर्स्ट टाइम जो है ना रोही का विज़िट किया है, तो हमें तो मुश्किल लग रहा है। नहीं, आप सही है। आपके लिए ठीक है जी। अच्छा, ये हाथ में आपने क्या लिया हुआ है? ये बोतल है पानी की। बोतल है। अच्छा, इस पे ये जो आपने कपड़ा लगाया हुआ है, ये किस लिए लगाया है? इससे क्या फ़ायदा होता है? गरम ना हो, पानी गर्म ना हो। 8 डिग्री। तो गाइज़, इन्होंने ये कपड़ा इस बोतल पे इसलिए लगाया हुआ है कि पानी जो है काफ़ी देर इसमें ठंडा रहे, क्योंकि ये रोही में जाते हैं अपने माल के साथ, तो वहाँ पे पानी का इंतज़ाम भी नहीं होता, तो इसलिए इन्होंने इस बोतल पे कपड़ा लगाया हुआ है। 5 घंटे इसमें ठंडा रहता है। ठंडा रहता है। अच्छा। मैं मुफ्त आके हूँ जड़े उन्हें कन गिद्धा भी
गाजर सारे पुराना में दादी पिछाड़े था काजी चुन दे खड़े थे मर कर दी जाए अल्लाह ने वीआईपी नहर नेड़े लगी खड़ी है।
इधर आपके नाल खाला है पर हाँ रोड नजदीक खाला इडो है। हाँ ये खाला पक्का है ना वो फौजी हाँ, की इधर है। ना वो करना आया जमीन की जान अच्छा अच्छा। वो खाला के वाल तो पानी उठ मान से सुखना है हाँ तो वाल ई वाला था अच्छा। वहां का तो मैं खराब है जब निकल और वो खराब गाइस आज मैं चोलिस्तान में मौजूद हूँ और यहाँ आप देख सकते हैं कि ये एक गोपा टाइप जो है मड हाउस बना हुआ है। इसका मैं आपको अंदर से विज़िट कराता हूँ। गाइस आप देख सकते हैं इन्होंने सहराई घास की मदद से इस छत को तामीर किया हुआ है और इनके अंदर का माहौल देखें। ये कच्ची ईंटों से इन्होंने अपने घर को तामीर किया हुआ है। इधर से। जाम शागिल ये जाम और से ए सर इडो अब आवे वो गाल जाऊं छी थोड़ा पीछा ए थोड़ा
ਤੇ ਕੱਟਿਆਂ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਆਵੰਤੀਆਂ। ਹਾਂ